दोस्तों आजकल खर्राटों की समस्या बहुत ज्यादा आम हो गई है। इसके कुछ कारण हैं। ये जेनेटिक भी होता है, अगर आपके मम्मी पापा को ये समस्या थी तो आपको भी होगी। ये मोटापे के कारण भी होती है। और तीसरा, यदि आपके श्वसन तंत्र में एलर्जी की समस्या है तो उस कारण से भी खर्राटों की समस्या हो सकती है। खर्राटे यानी कि आपके सांस लेने का जो रास्ता है उसमें कुछ ना कुछ रुकावट पैदा हो रही है, जिस कारण से आपको खर्राटे आते हैं। खर्राटों को ठीक करने के लिए एक बहुत अच्छा होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन आपको बता रहा हूं, आप उनका नाम नोट कर लीजिए। पहली दवाई है एंटिमटाट 30, दूसरी दवाई है चाइना 30, तीसरी दवाई है ग्रीन डीलिया 30 और चौथी दवाई है कास्टिकम 30। इन चारों दवाइयों को होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर से ले आइए, चारों को एक जगह मिला लीजिए और इस कॉम्बिनेशन की 10-10 बूंदे आधे कप पानी में डाल के आपको दिन में 3 बार पीना है। दोस्तों केवल 10 दिन के प्रयोग में खर्राटों की समस्या में बहुत ज्यादा आराम मिलेगा और इस दवाई के लगभग 1 से 1.5 महीने के प्रयोग से खर्राटों की समस्या हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी।